आज हम बात करेंगे जो पटेला और नी जॉइंट से हमें पॉपिंग साउंड, क्लिकिंग साउंड या कट कट की आवाज़ आती है, वो नॉर्मल है या एबनॉर्मल। इन केस आपको अगर उस साउंड के साथ कोई पेन नहीं अराइज हो रहा है, ये कम्प्लीटली नॉर्मल है। अब ये चीज़ तब हो सकती है जैसे आपको या तो विटामिन डी, कैल्शियम की डेफिशिएंसी की वजह से हो सकती है, या पटेला की कोई मसल्स वीक होने से ये प्रॉब्लम हो सकती है, जिसको हम वीएमओ की एक्सरसाइज द्वारा डेफिशिएंसी विटामिन डी, कैल्शियम की मेडिकेशन से ट्रीट कर सकते हैं। अगर आपको उस साउंड के साथ आपको सीवियर पेन भी आ रहा है तो आपको एक बार डॉक्टर से कंसल्ट करने की ज़रूरत है। मोस्ट ऑफ द केसेस में ये तब होता है जब ऑस्टियोआर्थराइटिस जब सीवियर फॉर्म में चला जाता है, तो हमारी जो बोन्स होती हैं वो आपस में टकराने लगती हैं, जिससे साउंड प्रोड्यूस होता है और पेन अराइज होता है। तो इसके लिए आपको एक बार प्रॉपर मेडिकेशन ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, तो एक बार अपने डॉक्टर को ज़रूर कंसल्ट करें।